बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सबसे पहले आप बाइक के इंजन की आवाज़ सुने। तो दोस्तों ये आवाज़ है बाइक के इंजन में, गौर करें आप। तो ये प्राइडर है 2019 मॉडल, लेकिन ये आवाज़ जो है दोस्तों इसकी हम ख़त्म करेंगे। आपने वीडियो में बने रहना है और वीडियो को स्किप नहीं करना। 2 अदद बोल्ट होते हैं, वो मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों। एक ये ऑयल नट होता है हमारा 17 नंबर का, और ये 14 नंबर का बोल्ट होता है। इसके अंदर होता है दोस्तों टाइमिंग चैन वाला स्प्रिंग। ये हमने जो है बाहर निकालना है। ये मैं जो आपको तरीका बता रहा हूँ बिल्कुल लो बजट में, इसके अंदर क्या सेटिंग करनी वो भी अभी आपने देख के जाना, वीडियो को छोड़ना नहीं है। और एंड में मैंने आपको बाइक के इंजन का साउंड भी चेक कराना है। तो ये देखिए दोस्तों, ये स्प्रिंग होता है टाइमिंग चैन का। ये स्प्रिंग जो है ये नरम है, इसकी वजह से जो है आवाज़ अंदर से आ रही थी टाइमिंग चैन की। अब हमने करना क्या है, हमने स्प्रिंग की रद्दो बदल करनी है। वो कौन सा स्प्रिंग लगाना वो भी मैं आपको बताता हूं। ये है दोस्तों ब्रेक राड वाला स्प्रिंग। ये आपने स्पेयर पार्ट वाले से तलब करना कि हमें एक अदद ब्रेक राड वाला स्प्रिंग दे दें। तो आपने दोस्तों कुछ इस तरीके से इसको ऊपर से काटना है। ये दोस्तों मैं इमरजेंसी जुगाड़ आपको बता रहा हूँ, जो हम आवाज़ ख़त्म कर रहे हैं। अगर किसी भाई के पास पैसे ना हो और वो बाइक जो है आवाज़ ख़त्म करना चाहे तो इस तरीके से ख़त्म कर सकता है। अब जो है ये वाला स्प्रिंग जो है हमने कुछ इस तरीके से इसको अंदर बिठा लेना। ये देखें, ये मैं बिठा के दिखा रहा हूँ। वीडियो पूरी देखेंगे इंशाल्लाह आप घर में खुद भी ये काम कर सकते हैं। ये स्प्रिंग जो है ये देखें, ये टेंशनर राड जो है ये सामने नज़र आ रहा है, ये ऊपर की तरफ जाएगा। ये स्प्रिंग जो है टेंशनर राड को धक्का देगा अच्छी तरह, और टाइमिंग चैन जो आवाज़ दे रही थी वो टाइमिंग चैन आवाज़ देना ख़त्म हो जाएगी। ये हमने कुछ इस तरीके से धक्का दे के ये बोल्ट जो है 14 नंबर वाला ये वापसी लगा देना। अब जो है हम इसको टाइट करेंगे और आपको इसके इंजन का साउंड भी चेक कराते हैं। तो दोस्तों आप दोबारा से आपको इंजन का साउंड चेक कराते हैं। तो आप देख सकते हैं आवाज़ माशाल्लाह पहले भी आपने देखी थी। यहाँ पर पहले वाली आवाज़ भी मैं ऐड कर रहा हूँ। मुझे उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, और वीडियो दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। वीडियो को लाइक भी कर दें। शुक्रिया।